दोस्त हो, जिंदगी एक सफर है। हर मोड़ पर नए रास्ते मिलते हैं, नए लोग मिलते हैं और नए सवाल उठते हैं। हर सुबह एक नया मौका है, एक नया सवेरा है। यह सुबह हमें नए सपने देखने का मौका देती है, नए इरादे बनाने का अवसर देती है। लेकिन क्या हम इस सवेरे को हक से अपना बना पाते हैं? क्या हम अपने सपनों को हकीकत में बदलने का हौसला रखते हैं? एडगर गेस्ट, एक मशहूर अंग्रेजी कवि, अपनी कविता हैव यू अर्न्ड योर टुमारो में ये सवाल हमसे पूछते हैं। यह कविता हमें अपने आज पर गौर करने को कहती है। यह कविता हमें सोचने पर मजबूर करती है। क्या हमने अपने कल के लिए कुछ किया है? क्या हमने अपने आज को इस तरह जिया है कि हमारा कल बेहतर हो सके? क्या हमने अपने कल के लिए कुछ किया है? क्या हमने अपने आज को इस तरह जिया है कि हमारा कल बेहतर हो सके? हर दिन एक नई शुरुआत है, एक नया अवसर है। क्या हम आज कुछ ऐसा कर रहे हैं जिससे हमारा कल बेहतर बने? क्या हम अपने आज को इस तरह जी रहे हैं कि हम अपने कल पर फक्र कर सकें? यह सवाल हमारे अंदर झांक कर देखने को मजबूर करता है। अपने आप से यह सवाल पूछना जरूरी है, क्योंकि यह सवाल हमें अपने आज को बेहतर बनाने की प्रेरणा देता है। जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए हमें हर दिन कुछ नया करना होगा। हर दिन एक नई शुरुआत है, एक नया अवसर है। कुछ ऐसा करना होगा जिससे हमारा कल और भी रोशन हो सके। हर दिन को इस तरह जीना होगा कि हम अपने कल पर फक्र कर सकें। हम सभी चाहते हैं कि हमारा कल बेहतर हो, लेकिन कल की कमाई आज के कर्ज से ही होती है। अगर आज हमने मेहनत नहीं की तो कल कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि फल मीठा मिलेगा? गेस्ट की यह कविता हमें यही समझाती है। हर दिन हमें कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे हमारा कल बेहतर बने। यह कोई बड़ा काम नहीं होना चाहिए। छोटे छोटे काम भी बड़े असर छोड़ सकते हैं। बस जरूरत है तो सही नियत और नेक इरादे की। जिंदगी में खुशियां बांटने से बढ़ती हैं। एक मुस्कान, एक मदद का हाथ, एक नेक काम, ये सब छोटी छोटी खुशियां हैं जो किसी के लिए बहुत बड़ा असर छोड़ सकती हैं। जब हम अपने आसपास के लोगों के साथ अपनी खुशियां बांटते हैं तो हम उनके जीवन में रोशनी भर देते हैं। यह रोशनी उनके चेहरे पर मुस्कान बनकर चमकती है। यह छोटी छोटी खुशियां जो हम अपने छोटे से समय और प्रयास से देते हैं, उनका असर कभी कभी सोच से भी बड़ा होता है। एक छोटी सी मदद, एक छोटी सी मुस्कान, यह सब मिलकर एक बड़ी खुशी का रूप ले लेती हैं। गेस्ट की यह कविता हमें यही सिखाती है कि हमें अपने आसपास के लोगों की मदद करनी चाहिए। उनके चेहरे पर मुस्कान लाने की कोशिश करनी चाहिए। जब हम दूसरों के लिए कुछ करते हैं तो हम अपने जीवन को भी सुखद बनाते हैं। उनके चेहरे पर मुस्कान लाने की कोशिश करनी चाहिए। ये मुस्कान सिर्फ उनके लिए नहीं, बल्कि हमारे लिए भी एक अनमोल तोहफा होती है। जब हम किसी और के लिए कुछ करते हैं तो खुद भी खुश रहते हैं, क्योंकि जब हम किसी और के लिए कुछ करते हैं तो खुद भी खुश रहते हैं। यह खुशी हमें अंदर से सुकून देती है। हमें जीवन का असली मकसद समझ आता है, और ये खुशी, यह सुकून ही तो जिंदगी का असली मकसद है। जब हम दूसरों के जीवन में खुशियां भरते हैं तो हम अपने जीवन को भी सुखद और सफल बनाते हैं। ये छोटी खुशियां ही तो हैं जो जिंदगी को जीने लायक बनाती हैं। सेक्शन 4, आईना कभी झूठ नहीं बोलता। दिस फ्रेज मीन्स दैट द मिरर नेवर लाइज। इट रिफ्लेक्ट्स आवर ट्रू सेल्व्स, आवर एक्शंस एंड आवर इंटेंशंस विदाउट एनी बायस और डिस्टॉर्शन। हर शाम सोने से पहले हमें अपने आप से एक सवाल करना चाहिए। यह सवाल हमारे दिन भर के काम और सोच को दर्शाता है। क्या हमने आज कुछ ऐसा किया जिससे हमारा कल बेहतर बने? यह सवाल हमें अपने आज के फैसलों पर सोचने पर मजबूर करता है। क्या हमने किसी की मदद की? मदद करने से न सिर्फ दूसरों का भला होता है, बल्कि हमें भी खुशी मिलती है। क्या हमने किसी के चेहरे पर मुस्कान लाई? मुस्कान लाने से हमारा अपना दिल भी खुश होता है। अगर इन सवालों का जवाब हाँ में है तो हम सही रास्ते पर हैं। यह रास्ता हमें खुशी और सफलता की ओर ले जाता है। लेकिन अगर जवाब नहीं में है तो हमें अपने आप को सुधारने की जरूरत है। सुधारने का मतलब है अपने आप को बेहतर बनाना। हमें अपनी गलतियों से सीखना चाहिए और कल और बेहतर बनने की कोशिश करनी चाहिए। सीखने और सुधरने का यह सिलसिला हमेशा चलना चाहिए, क्योंकि यह हमें एक बेहतर इंसान बनाता है। सेक्शन 5, एक कदम उजाले की ओर। दोस्त हो, जिंदगी एक अनमोल तोहफा है। हमें इसे बेकार नहीं गंवाना चाहिए। हर दिन हमें एक कदम उजाले की तरफ बढ़ाना चाहिए। गेस्ट की यह कविता हमें यही प्रेरित करती है कि हम अपना कल खुद बनाएं। अपने कर्मों से, अपनी मेहनत से
अपनी नेक नियति से। तो आइए हम सब मिलकर ये प्रण करें कि हम हर दिन कुछ ऐसा करेंगे जिससे हमारा कल और भी रोशन हो सके। जय हिंद।